हेलो वीवर्स, वेलकम टू रिहानास रेसिपीज। आज हम बनाएंगे सर्दियों और बारिशों के लिए हेल्थी सूप रेसिपी। यह है जिंजर गार्लिक सूप। बहुत ही हेल्थी है, आसानी से बना सकते हैं। अब ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको पसंद आएगी। रेसिपी को आप भी परफेक्ट बनाने के लिए वीडियो को एंड तक देखिए ताकि बिना डाउट के आप भी बना सके। फिर किस बात की देरी फ्रेंड, चलो रेसिपी बनाना शुरू करेंगे। एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। पैन गर्म होने के बाद 1 टीस्पून जितना बटर ऐड कर लेंगे। यहाँ पे मैं बटर ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो ऑयल या घी को ऐड कर सकते हैं। ये बटर मेल्ट होने के बाद 1 टीस्पून ग्रेट किया हुआ अदरक, 1 टीस्पून ग्रेट किया हुआ लहसुन ऐड कर लेंगे। 1 टेबलस्पून बारीक कटा हुआ कैरेट ऐड कर देंगे। लो फ्लेम पे रख के ये अदरक लहसुन और ये कैरेट को भून लेंगे। कलर चेंज होने की ज़रूरत नहीं है। अदरक लहसुन बस 1 मिनट तक लो फ्लेम पे रख के हल्का सा कच्ची स्मेल जाने तक फ्राई कर लेंगे। 1 मिनट फ्राई करने के बाद अब इसमें 2 कप जितना पानी ऐड कर लेंगे। अब ये पानी को अच्छे सा गर्म होने देंगे। पानी की क्वांटिटी भी चाहे तो एडजस्ट कर सकते हैं। अब ये पानी को अच्छा सा गर्म होने देंगे। पानी गर्म होने लगा है और 1 से 2 मिनट तक हम मीडियम फ्लेम पे रख के पकाएंगे। 1 से 2 मिनट तक अच्छा सा पकाने के बाद अब इसमें कॉर्नफ्लोर का घोल ऐड कर देंगे। 1 टेबलस्पून जितना कॉर्नफ्लोर ले लेंगे, उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके अच्छा सा मिक्स कर देंगे। बिना लम्स का घोल बनाएंगे। अभी घोल को ऐड कर देंगे कॉर्नफ्लोर का गर्म पानी में डालने के बाद चम्मच से चलाएंगे। ये चलाते हुए पकाएंगे। कॉर्नफ्लोर का घोल डालने के बाद सूप की कंसिस्टेंसी गाढ़ी होने लगेगी। अब ऐड कर दूंगी और थोड़ा सा पानी। ये सूप की कंसिस्टेंसी अपनी हिसाब से आप रख सकते हैं, गाढ़ी या पतली। गाढ़ी चाहिए तो थोड़ी पानी की क्वांटिटी कम डाल लीजिए, पतली चाहिए तो थोड़ा पानी ज़्यादा डाल लीजिए। अब ऐड कर देंगे 1/4 टीस्पून जितना काली मिर्ची पाउडर। तीखे के हिसाब से काली मिर्ची को थोड़ा एडजस्ट कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अभी अच्छे सा पकने देंगे 2 मिनट तक। भी देखो अच्छा सा पकने लगा है और 1 मिनट पकाएंगे। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, अपने हिसाब से रख सकते हैं कंसिस्टेंसी सूप की। और चाहे तो इसमें मनचाहे सब्जियों को भी ऐड कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल मेथड दिखा रही हूँ मैं। ये सिर्फ 5 मिनट में बनके तैयार हो जाएगा सूप। अब लास्ट में ऐड कर देंगे हम थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये बनके तैयार हो गया है जिंजर गार्लिक सूप। गैस को ऑफ कर देंगे। इस सूप को सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। मेरे चैनल पर आप नए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सके। एक बाउल में निकाल लेंगे सूप को। देखो इसकी कंसिस्टेंसी बढ़िया बना हुआ है। सूप बनके तैयार हो गया है। बारिशों और सर्दियों के लिए स्पेशल जिंजर गार्लिक सूप आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए फ्रेंड्स। बहुत ही हेल्थी सूप है। सर्दी में खांसी में इस सूप को आप ज़रूर 1 से 2 बार बना के पीजिए। बहुत ही हेल्पफुल रहेगा आपको। कैसे लगी फ्रेंड्स फिर आज की रेसिपी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। आप भी ज़रूर ट्राई करके आपको कैसी लगी कि मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।